आजकल मैं पढ़ाई कर रही हूँ तो उसमें एक एक्साइटिंग थिंग आई है। मैं और विपुल जा रहे हैं, बच्चों को स्कूल छोड़ दिया है। अब आपको बाद में बताएंगे कि क्या है वो, और उसके लिए फुल हम रेडी होकर जाएंगे। हम बहुत टाइम से वेट कर रहे थे, हमें अबू धाबी आए हुए 7 months हो गए हैं। सो नाउ लेट्स सी। Finally got ready and we are going to take our first car. We are so excited. My little girl. And over there we are sitting in the taxi. Finally we have reached our temple. It's in सिंदूर लाल चढ़ायो अच्छा गजमुख को, दिल लाल विराजे सुत गौरी हर को। हाथ लिए गुड़ लड्डू साई सुरवर को, महिमा कहे न जाए लागत हूँ पद को। जय देव जय देव जय जय जी गणराज विद्या सुखदाता, धन्य तुम्हारो दर्शन मेरा मन रमता। जय देव जय देव। भगति से कोई शरणागत आवे, संतति संपत्ति सब ही भरपूर पावे। ऐसे तुम महाराज मोको अति भावे, गोसावी नंदन निच दिन गुण गावे। जय देव जय देव जय जय जी गणराज विद्या सुखदाता,